इस मुर्गे को चेक करें, बड़े ही खूबसूरत, बड़ा ही बेहतरीन माशाल्लाह से ये मुर्गा चेक करें, बड़े ही खूबसूरत माशाल्लाह से प्यारी दुम में से और खूबसूरत मुर्गा भाई ने निकाल के दिखाया। ये बड़ा खूबसूरत माशाल्लाह से मुर्गा, कौन सी नस्ल भाई? माशाल्लाह से ये आज मुर्गियाँ लेके आए हैं, बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह से। माशाल्लाह इस मुर्गे का शौक करें, बड़े ही खूबसूरत, बड़े ही बेहतरीन माशाल्लाह से। फेस का शौक है माशाल्लाह से, दुम को शौक करें खुले कुंदों में। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। तो यार पार्ट 2 में आपने मुर्गे देखे होंगे बड़े ही खूबसूरत, और अभी जो है ना मज़ीद आपको दिखाते हैं। ये पार्ट 3 है इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से। अभी जो है मंडी का रुझान बहुत ही अच्छा माशाल्लाह, ये चेक कर लें। तो हमसे हम मालूमाती वीडियोस बनाते हैं, तो नंबर्स वगैरह और जो है ना रेट्स वगैरह ये ओनर्स बताएंगे। तो आपने वीडियो को लास्ट तक देखना है, कोई आपको मुर्गा पसंद आ सकता है। तो अभी दिखाते हैं आपको अच्छे अच्छे मुर्गे माशाल्लाह से। जाते हैं अभी डे खान जुमा मंडी में। इस मुर्गे का शौक करें, बड़े ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा माशाल्लाह से, बहुत ही बेहतरीन। कितनी डिमांड है भाई? कितने पैसे मांग रहे हैं? 10,000। 10,000 भाई इसकी डिमांड कर रहे हैं माशाल्लाह से। खूबसूरत नस्ल का, वो नस्ल कौन सी है? नस्ल मुझे भी बता नहीं है या दोस्तों आपने खुद गैस कर लेना है माशाल्लाह से। एक भाई बता रहे हैं मियाँ वाली नस्ल का है। अपना रब्ता नंबर बता दें। डे खान से आप इसका नंबर बता दो। 0344 0344 70 64 70 64 132 132। तो माशाल्लाह से मुर्गे का शौक करें प्यारे माशाल्लाह से। जिस भाई को भी चाहिए हो तो डायरेक्ट आप ओनर से रब्ता करें माशाल्लाह से, मुर्गा चेक कर लें। तो भाई कह रहे हैं कि हमारे पास और भी मौजूद होते हैं मुर्गे, जिस भाई को भी चाहिए तो इनसे रब्ता कर सकते हैं माशाल्लाह से। इस मुर्गे का शौक करें, बड़े ही खूबसूरत माशाल्लाह से, ये चेक करें। फेस का शौक कर लें, बहुत ही बेहतरीन। भाई कितनी डिमांड कर रहे हो? 15,000 भाई इसकी डिमांड कर रहे हैं माशाल्लाह से। शौक करवा देता हूँ आपको, दुम चेक कर लें माशाल्लाह से, खुले कुंदों में, बड़ा ही बेहतरीन माशाल्लाह से मुर्गा है। 15,000 भाई इसकी डिमांड कर रहे हैं। आप डे खान से हैं, अपना रब्ता नंबर बता दीजिए। नंबर बता दें। 0341 50 60 70 9। तो ये भाई का नंबर है, जिस भाई को भी चाहिए हो तो डायरेक्ट आप ओनर से रब्ता करें माशाल्लाह से। मुर्गा चेक करें, खूबसूरत मुर्गा है प्यारा माशाल्लाह से। जिस भाई को भी चाहिए हो तो आप इनसे रब्ता कर सकते हैं माशाल्लाह से। ये आज मुर्गियाँ लेके आए हैं, बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह से। यार नस्ल कौन सी नस्ल है भाई? अमरोही लसानी। तो कई भाई जो है ना मुर्गियों के भी शौकीन होते हैं, ये उनके लिए माशाल्लाह से। डिमांड कितनी है? तो सिर्फ 4,000। सिर्फ 4,000 भाई ने डिमांड लगाई है माशाल्लाह से। बड़ी खूबसूरत मुश्किल आसानी बेहतरीन माशाल्लाह से मुर्गी है। दूसरी दिखा रहे हैं आपको, ये चेक करें, बड़ी बेहतरीन माशाल्लाह से। ये कौन सी नस्ल है? गुहीरी नस्ल माशाल्लाह, बड़ी खूबसूरत, बहुत ही प्यारी माशाल्लाह से। कुंदों का शौक कर लें, बड़े बेहतरीन माशाल्लाह से। ये चेक करें, दुम का शौक करें, खूबसूरत मादी है, बेहतरीन मादी है माशाल्लाह से। एक दफ़ा नंबर बता दें जी। 0343 0343 49 49 42 42 014। 014। तो माशाल्लाह से ये मादी है। डिमांड कितनी है इसकी? इसका भी 4,000। इसका भी 4,000 माशाल्लाह से। जो भाई भी शौकीन है मादियों के तो आप माशाल्लाह से इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये मुर्गा आ गया, बड़ा ही खूबसूरत माशाल्लाह से, बड़ा ही बेहतरीन। नस्ल कौन सी है भाई? शांगरा मुश्की माशाल्लाह से, बड़ा ही खूबसूरत। कुंदों का शौक करें, बेहतरीन माशाल्लाह कुंदों में। नोक नली का शौक कर लें, फेस का शौक करें माशाल्लाह से, बड़ा ही बेहतरीन फेस में माशाल्लाह से। डिमांड कितनी है? 7,000 से भाई इसकी डिमांड करें माशाल्लाह से। शांगरा नस्ल में, बड़ा ही खूबसूरत माशाल्लाह। जिस भाई को भी चाहिए हो तो आप डायरेक्ट इनसे रब्ता कर सकते हैं ओनर से माशाल्लाह से। खूबसूरत मुर्गा, कोई भी मुर्गा चाहिए हो, जौन सा भी आप चाहें, जो भी आप डिमांड करेंगे इनके पास हर चीज़ मौजूद होती है। इनके पास स्टॉक है माशाल्लाह से। बड़ा ही खूबसूरत माशाल्लाह परिंदों का सेटअप बनाया हुआ है, तो आप रब्ता कर सकते हैं। एक और खूबसूरत मुर्गा भाई ने निकाल के दिखाया, ये बड़ा खूबसूरत माशाल्लाह से मुर्गा। कौन सी नस्ल भाई? खंजूरी तेला माशाल्लाह से, बड़े सफ़ेद पल्लों में, बड़ा ही बेहतरीन माशाल्लाह, बड़ा ही खूबसूरत बेहतरीन मुर्गा है माशाल्लाह से। नोक नली का चेक करें, बड़ा ही खूबसूरत माशाल्लाह से। डिमांड कितनी है भाई इसकी? 8,000 भाई इसकी डिमांड कर रहे हैं माशाल्लाह। बड़े ही खूबसूरत बेहतरीन माशाल्लाह से मुर्गा है, जिस भाई को भी चाहिए तो इनसे रब्ता कर दें। और कौन सा है भाई? और दिखा दें, शौक करवा दें आप भाई माशाल्लाह से। एक और मुर्गा खूबसूरत निकाल के दिखा रहे हैं माशाल्लाह, ये चेक करें, बड़े बेहतरीन माशाल्लाह से। अच्छी चीज़ लाएंगे, अच्छी इंशाल्लाह वीडियो बनाएंगे और अच्छी आपको चीज़ दिखाएंगे माशाल्लाह से। खूबसूरत मुर्गा है। डिमांड कितनी है भाई इसकी? 7,000 भाई इसकी डिमांड करें सिर्फ। बड़े खूबसूरत माशाल्लाह से मुर्गा है, बेहतरीन। नस्ल कौन सी है? टोपड़ा मियाँ वाली माशाल्लाह, बड़ा ही खूबसूरत नस्ल में, बेहतरीन माशाल्लाह से। फेस वगैरह शौक कर लें माशाल्लाह से, कुंदों का शौक करें।
माशाल्लाह से। जिस भाई को भी चाहिए तो डायरेक्ट आप ओनर से रब्ता करें माशाल्लाह। इनके पास हर स्टॉक मौजूद होता है, जब भी आप चाहेंगे तो इंशाल्लाह आपको मिल जाएंगे। माशाल्लाह से ये मुर्गा चेक करें, बड़े ही खूबसूरत माशाल्लाह से, प्यारी दुम में, बड़े फेस में माशाल्लाह से। फेस चेक करें, बड़ा ही खूबसूरत माशाल्लाह से। ये चेक करें, खुले कुंदों का। भाई कितनी डिमांड है, कितनी डिमांड है? नहीं बिकाओ, शौक के लिए ले आए हैं। चलो दोस्तों, इसका शौक करें माशाल्लाह से, भाई शौक के लिए ले आए हैं मुर्गे को। ये चेक करें, फेस वगैरह शौक करें, बड़े बेहतरीन माशाल्लाह से मुर्गा है। नस्ल कौन सी है भाई? मियाँ वाली माशाल्लाह से, नस्ल मियाँ वाली, बेहतरीन माशाल्लाह से मुर्गा है। शौक के लिए ले आए भाई, बेचना नहीं है इन्होंने माशाल्लाह से। ये जावा पट्टा चेक करें, बड़े ही खूबसूरत माशाल्लाह बेहतरीन मुर्गा है माशाल्लाह से। कितनी डिमांड है भाई, किसका है? माशाल्लाह 5,000। 5,000 भाई इसकी डिमांड कर रहे हैं माशाल्लाह से। नस्ल कौन सी है भाई? ये मियाँ वाली है। मियाँ वाली माशाल्लाह, मियाँ वाली जावा माशाल्लाह से। फेस का शौक कर लें, बेहतरीन फेस में माशाल्लाह से। दुम को शौक करें, खुले कुंदों में, बड़ा ही खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह। डी खान से आप? डी खान से आप? अपना रब्ता नंबर बता दें जी, अपना रब्ता नंबर बता दें जिस भाई को चाहिए। 40 0340 230 230 1398। 1398। तो जिस भाई को भी चाहिए हो तो इनसे आपको मिल जाएगा। डायरेक्ट आप ओनर से रब्ता करें माशाल्लाह। मुर्गा चेक करें, फेस वगैरह का शौक कर लें, बेहतरीन माशाल्लाह से। ये मुर्गी चेक करें, बड़ी खूबसूरत बेहतरीन माशाल्लाह से। नस्ल कौन सी है भाई इसकी? लाखी माशाल्लाह, बड़ी खूबसूरत माशाल्लाह। डी खान से आप? अपना रब्ता नंबर बता दीजिए। 0333633342। ठीक है भाई, ये भाई का नंबर है माशाल्लाह से। बड़ी खूबसूरत मुर्गी है, जिस भाई को भी चाहिए हो तो डायरेक्ट आप ओनर से रब्ता कर सकते हैं माशाल्लाह से। खूबसूरत मुर्गी है, लाखी नस्ल जी माशाल्लाह से। अपने घर की ब्रीड है माशाल्लाह। अंडे वगैरह पहले दिए हुए हैं इसने? नहीं, ये अभी छोटी पट्टी है। अभी बट्ठी है। तो जिस भाई को भी चाहिए हो तो डायरेक्ट आप ओनर से रब्ता कर सकते हैं, आपको ये मिल जाएगी माशाल्लाह। इस मुर्गे का शौक करें, बड़े ही खूबसूरत, बड़े ही बेहतरीन माशाल्लाह से। फेस का शौक कर लें आप माशाल्लाह, बेहतरीन फेस में। भाई कितनी डिमांड कर रहे हो इसकी? इसका 10,000 में डिमांड कर रहे हैं। 10,000 भाई इसकी डिमांड करें माशाल्लाह से। बड़ा ही फुर्तीला माशाल्लाह से मुर्गा है, बड़ा ही फुर्तीला। ये चेक कर लें, फेस वगैरह शौक करें। डी खान से आप? नस्ल कौन से है? नस्ल जावा जावा माशाल्लाह से। अपना रब्ता नंबर बता दें जिस भाई ने लेना हो। 45 256 1065। एक दफ़ा आराम से। 0345 256 256 1065। 1065। तो भाइयों ये मुर्गा है माशाल्लाह से। 10,000 भाई इसकी डिमांड कर रहे हैं। तो जिस भाई को भी चाहिए हो तो डायरेक्ट आप ओनर से रब्ता करें माशाल्लाह से। मुर्गे को चेक कर लें, बेहतरीन मुर्गा है। ये चेक कर लें, ये चेक कर लें, बड़े खूबसूरत मुर्गा है। जिस भाई को भी चाहिए हो तो आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। दूसरा मुर्गा कौन सा है? ये वाला। इसकी कितनी डिमांड है? इसका 6,000। इसका 6,000 माशाल्लाह से डिमांड है। नस्ल कौन सी है भाई? ये भी जावा है मियाँ वाली। जावा मियाँ वाली माशाल्लाह से। जिस भाई को भी चाहिए हो तो नंबर इनका पहले आपसे शेयर कर दिया। कुंदों का शौक करवा दें दोस्तों को यार, पार दिखा दें माशाल्लाह, कुंदों का शौक करवा दें। कई भाइयों की डिमांड थी कि यार कुंदों को भी शौक करवाया करें, तो कुंदों का शौक कर लें। बेहतरीन माशाल्लाह से, खूबसूरत मुर्गा है माशाल्लाह, खुले कुंदों में। एज कितनी होगी तकरीबन यार इसकी? 2 साल। 2 साल इसकी तकरीबन एज है माशाल्लाह। मुर्गे को चेक कर लें, बेहतरीन मुर्गा है। इस मुर्गे को चेक करें, बड़े ही खूबसूरत, बड़े ही बेहतरीन माशाल्लाह से। कितनी डिमांड है भाई इसकी? इसका 15,000 रुपये। माशाल्लाह से 15,000 भाई इसकी डिमांड करें। बड़े खूबसूरत। नस्ल कौन सी है भाई? ये पेवर मियाँ वाली नस्ल है, क्रॉस। पेवर मियाँ वाली क्रॉस क्रास नस्ल है माशाल्लाह से। अपना रब्ता नंबर बता दें जी। बलिक्शा मेरा नाम 0335 0335 622 622 86 73। 86 73। तो माशाल्लाह से ये फेस वगैरह शो कर लें, बड़ा ही खूबसूरत माशाल्लाह। जिस भाई को भी चाहिए हो तो आप डायरेक्ट ओनर से रब्ता करें। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारा पार्ट 3 भी अच्छा लगा होगा। तो एक उस तरफ से मैं मुर्गों को देख आया हूँ, बड़े खूबसूरत पड़े हैं। तो पार्ट 4 में आपको इंशाल्लाह वो दिखाते हैं। ऐसे मज़ीद मालूमाती वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर किया करें। अभी के लिए अल्लाह हाफ़िज़।